हेलो दोस्तों, तो देख सकते हैं रात हो गई है। मुझे कई दिनों से 2-3 दिन से खांसी आ रही थी रात में गाड़ी चलाने से। तो घरेलू उपचार किया 2-3 दिन तक। तो हमने देखा कि आराम नहीं हो रही है, तो मैंने सोचा चलो सिरप ही ले लेते हैं। तो देखिए सिरप पीने जा रहे हैं खांसी ठीक होने के लिए। जय हो। मुझे सूखी खांसी आ रही थी, बहुत परेशान था यार, सच्ची बता रहे हैं बहुत। सिरप बहुत मीठा लगता है ना। देखो पी लिए, खाना वाना तो खा ही लिए थे, सब्जी रोटी। अब तो घरेलू उपचार कर रहे थे, नहीं ठीक हो रहा था। सोचे कब तक हम घरेलू उपचार करेंगे, परेशानी तो झेल रहे हैं ना। तो देखिए इसीलिए हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे, परेशान थे। दिन में सो जाते हैं, रात में काम करते हैं, तो वीडियो नहीं बना पाते हैं। ठीक है, तब तक बाय दोस्तों।